أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم واموال اقترفتموها وتجاره تخشون كسادها ومساكن ترضونها احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بامره ان الله لا يهدي القوم الفاسقين معزز علماء الكرام اسلامی نوجوان ساتھیوں بزرگوں پردہ نشین خواتین اسلام آج کے اس اجلاس میں جو موضوع مجھے دیا گیا ہے وہ محبت رسول کا ہے موضوع بالکل آسان ہے اس پر زیادہ کچھ بولنے کی دلائل دینے کی ضرورت بھی نہیں ہے اس لیے کہ ایک مسلمان کا معنی اور مطلب ہی یہی ہوتا ہے کہ وہ اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہے اس شخص کا ایمان اس وقت تک مکمل ہی نہیں ہوتا جب تک کہ وہ دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جناب محمد الرسول اللہ کو اپنے نزدیک محبوب نہ رکھے ایمان کامل کی دلیل ہے یہ ہے کہ بندہ اپنے نبی کو اس قدر چاہے کہ دنیا کی ساری چیزیں حتیٰ کہ اس کی جان بھی آپ کی محبت کے سامنے ہیچ ہے اگر ایسا ہے تو اس کا ایمان صحیح سالم ہے اگر ایسا نہیں ہے تو اپنے ایمان کی اصلاح کر لینی چاہیے کہ ہم اپنی جان سے بھی زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کریں ابھی جو آیت آپ کے سامنے پڑھی گئی اس میں اللہ تبارک و تعالی نے یہی بات بتائی اے اللہ کے نبی آپ کہہ دیجئے ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم اگر تمہارے باپ وابناؤکم تمہارے بیٹے واخوانکم تمہارے بھائی وازواجکم تمہاری بیویاں وعشیرتکم تمہارا خاندان تمہارا قبیلہ وَأَمْوَالٌ اِخْتَرَفْتُمُوهَا اور وہ مال جس کو تم نے کمایا ہے وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا اور وہ عمارتیں وہ بلڈنگیں جس کو تم نے بنا کر جس میں مست ہو مگن ہو خوش ہو جن سے راضی ہو
احب الیکم من اللہ ورسولی, یہ ساری چیزیں اگر اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ تمہیں محبوب ہیں تو ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالی کے عذاب کا انتظار کرو. تو یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی یہ بات واضح طور پر پہنچا دی گئی کہ ایک مسلمان کی نظر میں اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت سب سے زیادہ ہونی چاہیے, دنیا اور اس میں جو چیزیں ہیں ان تمام سے اگر اللہ اور اس کے رسول اسے محبوب نہیں ہیں تو ایسی صورت میں عذاب کا انتظار کرنا چاہیے. محترم بھائیو, محبت رسول کا کوئی انکار نہیں کرتا ہے, الزامات ہم پر بہت سارے ہیں, لیکن بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے. نبی کی محبت کیے بغیر کوئی مومن نہیں ہو سکتا ہے, تو محبت کے کچھ تقاضے ہیں, ان تقاضوں کو بھی ہمیں پورا کرنا چاہیے. دعوے محبت سے کام چلنے والا نہیں ہے جب تک کہ محبت کے تقاضے نہیں پورے کیے جاتے, اس وقت تک وہ حقیقی معنی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والا نہیں ہو سکتا. آپ کسی سے محبت کرتے ہیں, اپنے والدین سے, اپنے بچوں سے, اپنی بیوی سے آپ محبت کرتے ہیں. محبت کرنے کا کیا مطلب؟ آپ ان کی فرمائشیں پوری کرتی ہیں, ان کی باتوں کو سنتے ہیں, ان کا کہا مانتے ہیں, ان کی ضرورتوں کا خیال رکھتے ہیں. کوئی انسان یہ کہے کہ میں اپنے ماں باپ کو تو چاہتا ہوں لیکن میں ان کی اطاعت نہیں کرتا, میں ان کی فرما برداری نہیں کرتا, تو کیا ایسے بچے کو آپ وہ ماں باپ کا چاہنے والا بولیں گے؟ نہیں بولیں گے. جو باپ اپنے بچوں کا خیال نہ رکھے پھر یہ دعویٰ کرے کہ میں اپنے بچوں سے محبت کرتا ہوں, تو کیا وہ حقیقی معنی میں وہ اپنے بچوں سے محبت کرنے والا ہے؟ ظاہر سی بات ہے نہیں ہو. تو ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب ہم محبت کا دعویٰ کرتے ہیں تو ایسی صورت میں آپ کی اطاعت اور آپ کا کہا ماننا یہ بہت ہی ضروری ہے. محبت کے تقاضوں میں سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع, زندگی کے ہر موڑ پر, زندگی کے شب و روز میں, صبح سے لے کر شام تک ہماری جو زندگی گزرتی ہے ہم اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں کہ کیا واقعی معنی میں ہماری زندگی ہمارے نبی کے بتائے ہوئے طریقے پر چل رہی ہے یا نہیں چل رہی ہے. ہم صبح کرتے ہیں, بستر سے اٹھتے ہیں, ہمارا بستر سے اٹھنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مطابق ہے یا نہیں ہے؟ صبح سے شام تک انسان بہت سارے کام کرتا ہے, اپنی زندگی کا جائزہ لے کہاں تک ہم ہمارے نبی کی اطاعت و فرما برداری کر رہے ہیں. اس لیے کہ ہم نبی سے محبت کرتے ہیں تو ہماری پوری زندگی ہمارے نبی کی سیرت ہمارے اندر آ جانا چاہیے, ہمارے نبی کے اخلاق ہماری زندگی میں آنا چاہیے, ہمارے نبی کی ایک ایک سنت جو ہم سے چھوٹتی جا رہی ہے اس سنت کو اپنانے کا شوق اور جذبہ ہونا چاہیے. اور اگر یہ نہیں ہے تو ہماری محبت جو ہے جھوٹی ہے, ہماری محبت جو ہے کھوٹی ہے. میرے محترم دوستوں, عبادات ہوں, معاملات ہوں, ہم نبی کی اتباع کی بات تو کرتے ہیں لیکن محبت کا دعویٰ کرتے ہیں, اسلام کی باتیں کرتے ہیں لیکن طریقے غیر اسلامی اختیار کرتے ہیں. بہت سارے ہمارے عبادات میں آپ دیکھ لیجئے, ہمارے معاملات, ہمارے اخلاق, ان سب میں آپ دیکھیے کہ ہم بات اسلام کی کرتے ہیں لیکن ہماری زندگی ساری کی ساری اس سے خالی ہے.
ऐसी सूरत में मोहब्बत के तकाजे क्या हमसे पूरे हो रहे हैं, ये हम जायजा लें, देखें कि हम कहां तक अपने नबी से मोहब्बत का जो हम दावा करते हैं उसमें कहां तक सच्चे हैं। बहुत सारे हमारे भाई हम पर इल्जाम ये देते हैं कि नबी पर दरूद नहीं भेजते, दरूद नहीं भेजते। दरूद कौन नहीं भेजता मेरे भाई, समझने की बात है। हम अभी मैं बताया ना कि मसला जो है शरीयत का लेते हैं, कहते हैं कि दरूद नहीं भेजते। नबी पर दरूद भेजना इसका किसी ने आज तक इनकार ही नहीं किया। बात समझने की है, यह है कि जहां अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दरूद भेजने का हुक्म दिया है वहां दरूद के पढ़ने की जगह दरूद भेजने के तरीके भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए। आज लोग ये समझ ले हैं कि जो दरूद भरी मजलिसों में इधर उधर अजान से पहले इकामत से पहले जो इंसान दरूद नहीं भेजता उसको जो है नबी का गद्दार समझा जा रहा है। उसूल तुम्हारे खड़े हुए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने से किसी को इनकार है ही नहीं। इनकार इस बात पर है कि जो तरीके जहां दरूद भेजना नहीं चाहिए वहां पर दरूद भेजना तुम्हारा ये तरीका गलत है। हम इस तरीके के खिलाफ बोलते हैं कि अजान से पहले दरूद भेजना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे आजकल लोगों ने इख्तियार कर लिया है, और जो आदमी ऐसा नहीं करता वो गद्दार रसूल। इल्जाम हम पर, हमारी ये परेशानी है कि एक मसला शरीयत का ले लिए, शरीयत ने हमें वो दरूद भेजने का तरीका भी बताया है, उसको हमने तर्क कर दिया। दरूद कब भेजना है, कहां भेजना है, किन सूरतों में भेजना है, ये सब जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है, लेकिन कभी अजान से पहले दरूद पढ़ने का, कभी बिलाल ने अजान दी दरूद पढ़ के, नबी से मोहब्बत नहीं थी बिलाल को। ये वो बिलाल जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो गया तो अजान देना बंद कर दिए। लोगों ने पूछा इस वजह से अजान नहीं दी कि मैं अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह कहकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखता था, आज मैं किसको देखूं, अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह कहकर मैं किसको देखूं। ऐसे बिलाल को क्या अल्लाह के नबी से मोहब्बत नहीं थी, फिर इन्होंने क्यों अजान से पहले दुरूद नहीं पढ़ा? इसलिए नहीं पढ़ा कि यह इस्लामी तरीका नहीं है, दरूद भेजने का यह मकाम नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी चीजें हमें बताई हैं, जो तालीम हमें दी हैं, उसका आपने तरीका भी बताया है। इसी को अमल साले कहते हैं, मन का फमन काना यरजू लिका रब्बिही फलयअमल अमलन सालिहा। अमल साले कब है, जब शरीयत के मुताबिक अगर हम वो अमल करें तो वो अमल साले है, जब शरीयत के मुवाफिक हम अगर अमल नहीं करेंगे तो वो अमल साले नहीं है। सलाम पढ़ना, सलाम नहीं पढ़ते, सलाम कौन नहीं पढ़ता। हमारी नमाज उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होती जब तक कि हम सलाम नहीं पढ़ते। हमारी नमाज उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होती जब तक कि मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद नहीं भेजते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सलाम भी सिखाया, दरूद भी सिखाई, पढ़ने के तरीके भी बताए कि उसे कहां पढ़ा जाए। सलाम वो नहीं जो तुम पढ़ते हो, जहां चाहे जो अल्फाज चाहे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك
पढ़ते हैं नहीं पढ़ते हैं। पढ़ने की जगह यहां बताई, सलाम कैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भेजा जाएगा, दरूद कब भेजना चाहिए, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तरीका बताया। तो मेरे मोहतरम दोस्तों, हम एक चीज को लेते हैं और ये समझ लेते हैं कि वो चीज के खिलाफ दरूद है। दरूद अगर कोई नहीं पढ़ रहा है जो उनके अपने मर्जी के मुताबिक, तो उसे गद्दार रसूल और पता नहीं क्या क्या अलकाब से नवाज देना, ऐसी बात नहीं है। हम शरीयत को समझें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई मसला हमें बताया है, शरीयत का कोई हुक्म है, उसके तरीके भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए हैं कि उसी तरीके के हिसाब से हमको चलना पड़ेगा। मसला शरीयत का लेकर तरीका अगर हम अपना इख्तियार करेंगे तो इसको अमले साले नहीं बोलेंगे, ये शरीयत का हुक्म नहीं होगा। जो चीज जहां करनी है वहां करेंगे तभी वो जो है जेब देता है, शरीयत के मुआफिक अमल होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत ऐन ईमान है, लेकिन मोहब्बत में अगर कोई गुलू कर जाए, ये गुलू इंसान को शिर्क में ले चले जाता है। अल्लाह के नबी से मोहब्बत है, यही मोहब्बत अगर हद से ज्यादा हो जाए, नबी के मकाम को हम इतना ऊंचा उठाएं कि उसे अल्लाह ताला का मकाम दे दें, तो फिर जो है ये शिर्क हो जाएगा, ये गुमराही हो जाएगी। नसारा ने ऐसा ही किया। हजरत ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम की मोहब्बत में इन्होंने इतना गुलू किया, इतना ज्यादा गुलू किया, गुमराह हो गए। हजरत ईसा जो मरियम के बेटे थे, इनको इन्होंने अल्लाह का बेटा बना दिया मोहब्बत में। मोहब्बत, शैतान देखिए इंसान के पास मोहब्बत को ही लेकर आता है, मोहब्बत के अंदाज में ही गुमराह करता है। कौम नूह में जो गुमराही आई, शिर्क आया, वो कैसे आया? इसी मोहब्बत के नाम से शैतान ने लोगों के दिलों में ये ख्याल डाला कि तुम्हारे नेक और सालिहीन मर गए, गुजर गए, कभी तुमने उनको याद नहीं किया, कभी याद भी उनको नहीं करते, कैसे जो है तुम लोग गद्दार हो। लोगों को बात समझ में आई कि बात बिल्कुल सही है। उन्होंने एहतराम में उनकी तस्वीरें, मुजस्मे बनाए, मोहब्बत में, उनकी इबादत के लिए नहीं, मोहब्बत में उनकी तस्वीरें बनाई, उनके मुजस्मे बनाए। बाद में आने वाले लोग देखे कि हमारे माँ बाप जो है बड़ी इज्जत इन लोगों की करते थे, उनके सामने खड़े होने लगे, उसके बाद आने वाले उनके सामने झुकने लगे। तो इस तरीके से शैतान जो है धीरे धीरे मोहब्बत में आकर मोहब्बत के नाम से इंसानों के अंदर शिर्क को जन्म दिया। ये मोहब्बत जब हद से ज्यादा हो जाती है, हर चीज का एक मकाम है, नबी की मोहब्बत का एक मकाम है। नबी की मोहब्बत अगर जब उससे हद से बढ़ जाए तो फिर ये इंसान को शिर्क में ढकेल देती है, गुमराही में ढकेल देती है। तो अंबिया अलैहिस्सलाम को लोगों ने ऐसा ही किया इनके साथ कि नबी को नबी के मकाम में रखने के बजाय उसे अल्लाह तबारक तआला के मकाम में ले गए। अल्लाह तआला ने कहा, लकद कफर अल्लदीना कालू इन्नल्लाह हुवल मसीह इब्न मरियम। अल्लाह ने कहा कि वो लोग काफिर हो गए जिन्होंने कहा कि मसीह जो है अल्लाह तबारक तआला है, अल्लाह ही मसीह है। तो मेरे मोहतरम दोस्तों, गुलू इंसान को जो है यहां तक लेकर चला जाता है। तो मोहब्बत रसूल हो तो मोहब्बत भी अपनी हद में रहना चाहिए। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार अपनी उम्मत को ये तालीम दी, ला तुतरूनी कमा अतरत नसारा ईसा इब्न मरियम فإنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسول। लोगो, मुझे नसारा की तरह मेरी जात में गुलू ना करो, मुझे इतना ऊंचा मत उठाओ जैसा कि नसारा ने ईसा बिन मरियम के साथ किया। मैं तो क्या हूं, فإنما أنا عبد, मैं तो अल्लाह का बंदा हूं, उसका रसूल हूं, तो लिहाजा तुम मुझे
अल्लाह का बंदा और उसका रसूल कहकर पुकारो। यही वजह है, यही अंदेशा था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि मेरी उम्मत मेरी मोहब्बत में जो है गुलू करके पिछले अंबिया की तरह मुझे भी जो है खुदा के मर्तबे में ना लाकर खड़ा कर दे। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार कहते थे कि मेरी कब्र को सजदा गाना बनाना, मेरी कब्र को सजदा गाना बनाना। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को ये तालीम दी। आपको मालूम था गुलू का नतीजा यही होगा मोहब्बत का। तो मेरे मोहतरम दोस्तों, इस्लाम जो है अल्लाह के नबी से हमें मोहब्बत करने की जो तालीम देता है, अल्लाह के नबी हमें जो तालीम दी है कि मोहब्बत के आदाब हैं, मोहब्बत के उसूल हैं, इन इसकी हद में रहकर हम जो है अल्लाह के नबी से मोहब्बत करें। और आपकी ज़ात में अगर हद से ज़्यादा गुलू हो जाए, आपकी मोहब्बत में गुलू हो जाए, तो ये चीज़ इंसान को जो है गुमराही का शिकार बना देती है। तो इसलिए बात समझने की है कि हम ये समझना, दूसरों पर ये इल्ज़ाम लगाना कि जो है फला ऐसा है, मर गया मरदूद, फातिहा ना दरूद, पता नहीं क्या क्या जो है लोग इल्ज़ाम लगाते हैं, बात ऐसी नहीं है। दरूद हर कोई पढ़ता है, नबी पर दरूद के फजाइल हैं, कुरान की आयत का हुक्म है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अलन नबी या अय्युहल्लज़ीन आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा, कि ये तालीम का कौन जो है इनकार करता है। लेकिन बात दरअसल ये है कि हम कुछ तालीम शरीयत की लेते हैं, तरीका अपना इख्तियार करते हैं। दीन के जितने मसाइल हैं आप देख लीजिए, मोहब्बत रसूल में मीलाद का जुलूस हम निकालते हैं, मीलाद के लिए दलील देते हैं, लकद फन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इज़बअ फीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम, दलील ये देते हैं कि अल्लाह ताला ने मोमिनों पर एहसान किया रसूल को भेजकर, अब खुशी मनाना चाहिए। कुरान की आयत पेश करते हैं, कुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फ़बिज़ालिका फ़लयफ़रहू, अल्लाह के फजल से खुशी मनाना चाहिए। आयत कहाँ है, किस मकाम की है, कौन सी बात बताई जा रही है, किस ज़िम्न में बताई गई है, आप उसे कहाँ लाकर फिट कर बयान कर रहे हैं, ये सब चीज़ें अपनी जगह हैं। नबी की पैदाइश की खुशी हर कोई मनाता है, लेकिन मनाने के तरीके क्या, जिस तरीके से आज तुम मना रहे हो ऐसा मनाना हमको भी कह रहे हैं, ऐसा तरीका तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नहीं रहा। तो मैं ये बता रहा हूं कि तरीके, शरीयत का एक हुक्म रहता है तो उसका तरीका भी है, उस इबादत को बजा लाने का तरीका भी है। जब तक हम उस तरीके को नहीं अपनाएंगे हम गुमराही का शिकार होंगे। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ऐन ईमान है, आपसे मोहब्बत के तकाजे बहुत सारे हैं, लेकिन समझने की ज़रूरत है कि कैसे जो है आपकी मोहब्बत के तकाजे हम पूरा कर सकते हैं। अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला हमें जो कुछ हमने सुना है मोहब्बत रसूल के ताल्लुक़ से, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हकीकी मोहब्बत हमारे दिलों में पैदा फरमाए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का जो तकाजा इत्तिबा है, इस इत्तिबा को ज़िंदगी के हर शोबे में हमें इख्तियार करने की अल्लाह हम सबको जो है तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।